نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى الصوم لي وانا اجزي به صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الامي الكريم ناظرین النصیحہ فاؤنڈیشن فیصل آباد کے زیر اہتمام 7 روزہ استعداد رمضان ورکشاپ کے سلسلے میں آئی ایم ٹی وی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان عتیق الرحمن اور آج کا ہمارا موضوع ہے روزہ فضائل روزہ اور فوائد روزہ روزے کی اہمیت کو اور روزے کی فرضیت کو بیان کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں کما کتب علی الذین من قبلکم اور صرف تمہیں پر روزے فرض نہیں کیے گئے بلکہ تم سے پہلی امتوں اور پہلے لوگوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے گویا کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو صرف اسی امت کے ساتھ خاص نہیں ہے بلکہ پہلی امتوں کے اوپر بھی روزے فرض تھے روزوں کی تعداد اس کی کیفیت یہ مختلف ہو سکتی ہے لیکن بہرحال روزے پہلی امتوں کے اوپر بھی فرض تھے جیسا کہ روایات میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام ایام بیض کے روزے رکھا کرتے تھے حضرت نوح علیہ السلام ہر مہینے کے اندر 3 روزے رکھا کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ موسیٰ کوہ طور پہ آ جاؤ اور وہاں پر 40 روزے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رکھے تو یوں روزے صرف ایمان والوں پر نہیں بلکہ ایمان والوں سے پہلے جو دوسری امتیں تھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے پہلے والی امتوں کے اوپر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے فرض کیے تھے تو یہ گویا ایک وہ عبادت ہے جو اس امت کے اندر ہی نہیں بلکہ اس امت سے پہلی امتوں کے اندر بھی پائی جاتی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے الصوم لی روزہ میرے لیے ہے یا اللہ روزہ تیرے لیے ساری باتیں تیرے لیے نماز تیرے لیے حج تیرے لیے زکوٰۃ تیرے لیے صدقہ تیرے لیے کسی کی خدمت کرنا تیرے لیے ساری عبادات تو تیرے لیے روزہ تیرے لیے اس کا کیا مطلب تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی جتنی عبادات ہیں ہر عبادت کرتے ہوئے انسان کے ذہن کے اندر دکھلاوا آ سکتا ہے نماز پڑھتے ہوئے ایک بندہ نماز پڑھتا ہے اس کے ذہن کے اندر یہ آ سکتا ہے کہ میں لوگ مجھے دیکھ کر کہیں گے بڑا نمازی ہے دیگر عبادات کرتے ہوئے اس میں دکھلاوے کا شبہ ہو سکتا ہے لیکن روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو بندے اور اللہ کے درمیان ہے کسی کو کیا معلوم کہ چھپ کر کوئی کھا لے چھپ کر کوئی پی لے لیکن ایک روزہ دار انسان چھپ کر بھی کھاتا نہیں پیتا نہیں اپنے آپ کو کھانے پینے سے روک کے رکھتا ہے بھوک اور پیاس برداشت کر لیتا ہے کیوں اس لیے کہ اس کے دل کے اندر یہ بات ہوتی ہے دنیا والا اگر کوئی مجھے نہیں دیکھ رہا تو میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے تو اس لیے فرمایا الصوم لی روزہ تو میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا اور بدلہ تو ساری چیزوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ دیتے ہیں اس لیے محدثین فرماتے ہیں کہ یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ جو فرماتے ہیں روزہ میرے لیے ہے اس کا بدلہ بھی میں دوں گا اس کا ایک مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ہر عبادت کا ایک اجر و ثواب مقرر کر دیا مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قرآن کا ایک حرف پڑھو گے 10 نیکیاں ملیں گی فلاں عبادت کرو گے اتنا اجر ملے گا فلاں عبادت ہوگی تو اس پہ اتنا ثواب ملے گا ہر عبادت کا اجر و ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ نے طے کر دیا لیکن جب مومن بندہ روزہ رکھتا ہے تو فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں پروردگار بندے نے روزہ رکھا
इबादत की क्या अजर लिखूं इसके नामे अमाल में। तो अल्लाह फरमाते हैं कि अस्सौमु ली, रोज़ा खालिस मेरे लिए था, इसलिए तुम नमाज का अजर लिख लो, ज़कात का अजर लिख लो, हज का अजर लिख लो, लेकिन रोज़ा चूंकि खालिस मेरे लिए था इसलिए इसे अजर व सवाब भी मैं अपनी शायान शान ही अता करूँगा। तो ये है कि अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं अस्सौमु ली व अना अज्ज़ी बिही, रोज़ा मेरे लिए है और उसका अजर भी मैं खुद ही उसे अता करूँगा। रिवायात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े के बहुत से फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं और इसी तरीके से रमज़ान मुबारक के बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल बयान फरमाए। एक रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा जा रमज़ान, जब रमज़ान मुबारक का महीना आता है तो फ़ुतिहत अबवाबुल जन्ना व गुल्लिकत अबवाबुन नार व सुफ़िदत अश्शयातीन। रमज़ान मुबारक का महीना शुरू होता है, जन्नत के दरवाज़ों को खोल दिया जाता है, जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर दिया जाता है और शैतानों को जंजीरें पहना दी जाती हैं कि अब मेरे बंदों को तंग ना करो, ये महीना चूँकि खालिस मेरा है, मेरे बंदे इस महीने के अंदर खालिस मेरी इबादत करते रहे। और एक और रिवायत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन फिल जन्नति बाबन युकालु लहुर रियान यदखुलु मिन्हु सायमून यौमल क़ियामा। जन्नत में एक दरवाज़ा है जिस दरवाज़े का नाम है अर्रय्यान, बाबुर रय्यान। जन्नत के 8 दरवाज़े हैं और हर अमल के एतबार से उस दरवाज़े का नाम है, जैसे बाबुस सलात, बाबुल जिहाद। इसी तरीके से एक जन्नत का दरवाज़ा है जिसका नाम है बाबुर रय्यान। और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये जन्नत का दरवाज़ा ख़ास तौर पर रोज़ादारों के लिए है, उन लोगों के लिए जो रोज़ा रखते हैं, और क़यामत के दिन रोज़ादार लोग क़यामत के दिन इस दरवाज़े से जन्नत में दाखिल होंगे। जन्नत के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा है अर्रय्यान, क़यामत के दिन रोज़ादार लोग इस दरवाज़े से जन्नत में दाखिल होंगे और उनके अलावा कोई और इस दरवाज़े से जन्नत में दाखिल नहीं होगा। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन साम रमज़ान ईमानम वहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बी, कि जो शख्स रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखता है ईमान और सवाब की नीयत के साथ खालिसतन अल्लाह तबारक व ताला के लिए, अल्लाह तबारक व ताला उसके पिछले गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते। वमन काम रमज़ान ईमानम वहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बी, और जो शख्स रमज़ानुल मुबारक में क़याम करता है, तरावीह की नमाज पढ़ता है, अल्लाह तबारक व ताला उसके पिछले गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते। वमन काम लैलतुल क़द्र ईमानम वहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बी, और जो शख्स लैलतुल क़द्र में, शबे क़द्र में क़याम करता है, रात को जागता है, अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह तबारक व ताला उसकी बरकत से उसके पिछले गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते। एक रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा काना अव्वलु लैलतिन मिन शहरि रमज़ान, जब रमज़ानुल मुबारक की पहली रात होती है, सुफ़िदत अश्शयातीन व मरदतुल जिन, तो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से शैतानों और सरकश जिन्नात को बेड़ियाँ पहना दी जाती हैं। वफुतिहत अबवाबुल जन्ना वलम युगलक मिन्हा बाब, जन्नत के दरवाज़ों को खोल दिया जाता है और पूरे रमज़ान में वो जन्नत के दरवाज़े खुले रहते हैं। वगुल्लिकत अबवाबुन नार फलम युफ्तह मिन्हा बाब, जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर दिया जाता है और पूरा महीना कोई जहन्नम का दरवाज़ा खोला नहीं जाता। वयुनादी मुनादिन या बागी अल-खैर अक़बिल व या बागी अश-शर अक़सिर, और अल्लाह की तरफ से आवाज़ लगाने वाला एक आवाज़ लगाता है, ए खैर के तलब करने वाले तू आगे बढ़, ए शर की तरफ आने वाले पीछे हट जा। और फरमाया अल्लाह तबारक व ताला इस महीने में बंदों को जहन्नम से छुटकारा अता फरमाते हैं, वज़ालिक फ़ी कुल्ली लैलतिन, और हर रात अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से यही काम होता है। एक और रिवायत में आका अलैहि सलातु व सलाम ने फरमाया अल-कुरान वस्सियाम यशफ़ान लिल-अब्द, रोज़ा और कुरान ये दोनों क़ियामत के दिन बंदे के हक में रब के सामने सिफारिश करेंगे। रोज़ा अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में अर्ज़ करेगा परवरदिगार मैंने इस बंदे को सारा दिन खाने से रोक के रखा, पीने से रोक कर रखा, नफसानी ख्वाहिशात से रोक कर रखा, बड़ी मुश्किल के अंदर
गर्मी के मौसम में प्यास बर्दाश्त की इसने मेरे लिए, भूख बर्दाश्त की इसने मेरे लिए, आज मैं तेरे सामने इसका सिफारशी बनता हूँ, तू मेरी सिफारिश कबूल करके इसकी मगफरत फरमा दे। कुरान रब के सामने हाजिर होगा, अर्ज करेगा परवरदिगार मनातुहुन नौम बिल्लैल, रमजान मुबारक की रातों के अंदर थका होता था, सारा दिन मुश्किल में गुजार कर थकावट इसके ऊपर सवार हुआ करती थी, लेकिन मुझे पढ़ने के लिए, मुझे सुनने के लिए ये नींद को कुर्बान कर देता था। आज मैं इसका तेरे दरबार में सिफारशी बनकर सवाल करता हूँ, मेरे परवरदिगार तू इसकी मगफरत फरमा दे। आका अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इन दोनों की सिफारिश को अल्लाह तबारक व ताला कबूल करके इस बंदे की मगफरत फरमा देते हैं। एक रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलासुन ला तुरद्दु दावतुहुम, तीन बंदे ऐसे हैं कि जिनकी दुआ को अल्लाह तबारक व ताला रद्द नहीं फरमाते। अल इमामुल आदिल, सबसे पहला आदिल बादशाह, वसाइम हीन युफ्तिर, दूसरा रोज़ादार बंदा जब वो अपना रोज़ा इफ्तार करने लगता है, इफ्तारी के वक़्त जब रब के सामने वो दुआ करता है तो अल्लाह तबारक व ताला उसकी दुआ को रद्द नहीं फरमाते। वदावतुल मज़लूम, फरमाया तीसरा मज़लूम शख्स की पुकार है, जब वो अल्लाह के सामने दुआ करता है अल्लाह तबारक व ताला उसकी दुआ को रद्द नहीं फरमाते। एक और रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सियामु निस्फु सबर, रोज़ा आधा सबर है, वाला कुल शयइन ज़कात व ज़कातुल जसद अस्सौम, हर चीज़ की एक ज़कात हुआ करती है और इंसान के जिस्म की ज़कात रोज़ा है। हज़रत अबू मामा बाहिली रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं, अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुरनी बि अमलिन अदखुलु बिहिल जन्ना, आप मुझे कोई ऐसा अमल बता दीजिए कि जिसे कर कर मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलैका बिस्सौम फइन्नहु ला मिस्ल लह, रोज़े को लाजिम पकड़ो इसलिए कि रोज़ा वो अमल है जिसकी बराबरी वाला अमल ही कोई नहीं। और एक रिवायत में आप अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तुम जिहाद किया करो, मालदार हो जाओगे, सूमू तसिहू, रोज़े रखो तंदुरुस्त रहोगे, और सफ़र किया करो, दुनिया वालों से मुस्तगनी हो जाओगे। और एक और रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सियामु जुन्नतुन, रोज़ा एक ढाल है, यस्तजिन्नु बिहल अब्दु मिनन नार, जैसे इंसान डाल के ज़रिए अपने आप को दुश्मन के वार से बचाता है, ऐसे ही इंसान रोज़े के ज़रिए अपने आप को जहन्नम के अजाब से बचाता है। और एक और रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन साम यौमन इब्तिगा वजहिल्ला, जिस शख्स ने एक दिन का रोज़ा अल्लाह को राज़ी करने के लिए रख लिया तो अल्लाह तबारक व ताला उसे जहन्नम से इतना दूर कर देते हैं कि जितना एक कौवा पैदा होने के बाद उड़ना शुरू करे, सारी ज़िंदगी उड़ता रहे, मरते दम तक उड़ता रहे, वो कौवा जितनी मुसाफत तय करता है अल्लाह एक दिन के रोज़े पर उस बंदे और जहन्नम के दरमियान इतना फासला कर देते हैं। और एक और रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लव यालमुल इबादु मा रमज़ान, अगर मेरी उम्मत के लोगों को पता चल जाए रमज़ान क्या है, रमज़ान की फजीलत क्या है, रमज़ान में अल्लाह की तरफ से मिलता क्या है, लतमन्नत उम्मती अन तकून सनत कुल्ला, तो मेरी उम्मत ये तमन्ना करने लगे कि एक नहीं बल्कि पूरे का पूरा साल ही रमज़ान होना चाहिए। एक रिवायत में आका अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला ने रमज़ानुल मुबारक में मेरी उम्मत को 5 ऐसे तोहफे अता फरमाए जो मुझसे पहले किसी नबी को नहीं मिले। फरमाया सबसे पहली चीज़, आका अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब रमज़ानुल मुबारक की पहली रात होती है तो अल्लाह रोज़ादार बंदों की तरफ रहमत की निगाह से देखते हैं, और जिसे अल्लाह रहमत की निगाह से देख ले उसे कभी अजाब नहीं देता।
فرمایا دوسرا انعام خلوف افواہم حین یمسونا اطیب عند اللہ من ریح المسک، روزہ دار جب روزہ رکھتا ہے شام کے وقت اس کے پیٹ سے اٹھنے والی ایک بو جو اس کے منہ سے نکلتی ہے وہ اللہ کو مشک اور کستوری کی خوشبو سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے۔ فرمایا تیسرا انعام ان الملائکۃ تستغفر لہم فی کل یوم ولیلہ، فرشتے روزہ دار کے لیے ہر رات اور دن میں استغفار کرتے ہیں اور اس کے لیے بخشش طلب کرتے ہیں۔ فرمایا چوتھا انعام ان اللہ یأمر جنتہ، اللہ تبارک و تعالی اپنی جنت کو حکم فرماتے ہیں استعدی وتزینی، اے جنت تو تیار ہو جا، اپنے آپ کو مزین کر لے۔ کیوں ہمارے پروردگار؟ اللہ فرماتے ہیں اس لیے کہ میرے بندے جو دنیا کے اندر بھوک برداشت کرتے ہیں، پیاس برداشت کرتے ہیں، میری رضا کی خاطر مجھے راضی کرنے کے لیے ان قریب دنیا کی مصیبتوں سے نکل کر وہ میرے دار رحمت کے اندر آنے والے ہیں، تو اپنے آپ کو میرے ان بندوں کی خاطر، میرے ان بندوں کے لیے تیار کر لے۔ فرمایا پانچواں انعام اذا کان آخر لیلۃ غفر لہم جمیعا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رمضان المبارک کی آخری رات ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالی تمام روزہ داروں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ صحابہ اکرام نے عرض کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا وہ رات لیلۃ القدر ہے جس میں سارے بندوں کی مغفرت ہو جاتی ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ رات لیلۃ القدر نہیں ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے مزدور جب اپنا کام پورا کر لیتا ہے اس مزدور کو مزدوری ادا کر دی جاتی ہے، ان لوگوں نے بھی اپنا کام پورا کر لیا، رمضان کے مہینے کی قدر کر لی، رمضان کے مہینے میں عبادت کر لی، رمضان کے مہینے میں اپنے رب کو راضی کر لیا، رمضان کے مہینے میں عبادت کر لی ہے، اب اس کا تقاضا یہ ہے کہ ان کو ان کا اجر دے دیا جائے، اس لیے ان کا اجر یہی ہے کہ ان سب کی مغفرت کر دی جائے اور ان سب کو معاف کر دیا جائے۔ رمضان المبارک میں یہ روزے کے کچھ فضائل تھے، اس کے ساتھ ہی رمضان المبارک کی ایک اہم ترین عبادت بھی ہے جسے سحری کہا جاتا ہے۔ یہ سحری صرف کھانا پینا نہیں ہے بلکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سحری کو عبادت قرار دیا اور اسے برکت کا ذریعہ قرار دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن فی السحور برکۃ، تم سحری کیا کرو اس لیے کہ سحری کے اندر برکت ہوتی ہے۔ اور ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فصل بین صیامنا و بین صیام اہل الکتاب اکلۃ السحر، ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان جو فرق ہے وہ سحری کا کھانا ہے۔ اب سحری کے اندر انسان روزہ رکھنے کے لیے سحری کھاتا ہے اپنے آپ کو تیار کرنے کے لیے، غذا تو کھائی اپنے جسم کے لیے، اپنے آپ کو قوت دینے کے لیے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے اوپر بھی اسے اجر و ثواب ملتا ہے۔ اور سحری کے اندر ایک اور اہم چیز جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم سحور المؤمن التمر، مومن کی سب سے بہترین سحری کھجور ہے۔ تو اس بات کا بھی خیال کیا جائے سحری کے اندر کھجور استعمال کیا جائے، یہ ایسا کام ہے جس کو ہم لوگ چھوڑ چکے ہیں، سحری کے اندر کھجور کے کھانے کا بھی اہتمام کر دیا جائے۔ اسی کے ساتھ رمضان المبارک کے اندر ایک اور چیز وہ افطاری ہے۔ افطاری کے اندر ہمارے ہاں تھوڑا افراط و تفریط پایا جاتا ہے، سحری کے اندر افطاری کے اندر جس وقت افطاری کا وقت ہو جاتا ہے نہ تو افطاری کا وقت ہونے کے بعد زیادہ دیر کی جائے اور نہ ہی ایسا کیا جائے کہ افطاری کا وقت ابھی ہوا نہیں اور اتنی جلد بازی کی جائے کہ وقت سے پہلے ہی روزہ افطار کر لیا جائے۔ وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹائم پورا ہونے پر فوراً افطاری کر لینا یہ اللہ کو محبوب عمل ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو محبوب بندے وہ ہیں جو افطاری کرنے کے اندر جلدی کرتے ہیں۔ جلدی کا مطلب وقت پورا ہو گیا تو اب یہ نہیں ہے کہ چلیں جی کچھ دیر اور انتظار کرتے ہیں، ہم بڑے عبادت گزار بنے ہم تھوڑا سا اور انتظار کرتے ہیں۔ فرمایا نہیں، یہ کام نہیں، جب وقت ہو گیا ہے وقت ہونے کے بعد
फौरी तौर पर जो है वो इफ्तारी कर ली जाए और इफ्तारी करने के बाद फिर अगली इबादत के अंदर और नमाज के अंदर मसरूफ हो जाना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इफ्तारी करने के लिए खजूर के ज़रिए तुम इफ्तारी किया करो। फ़इन लम यजिद, अगर किसी इंसान के पास खजूर नहीं है, उसे खजूर मुयस्सर नहीं है, फरमाया फ़अलल मात, तो फिर वो पानी से रोज़ा इफ्तार कर ले, इसलिए कि पानी बरकत वाली चीज़ है और पानी पाकीज़गी वाली चीज़ है। इफ्तारी के अंदर जब इंसान रोज़ा इफ्तार करता है तो इफ्तारी करते हुए अल्लाह के नाम के साथ रोज़ा इफ्तार किया और रोज़ा इफ्तार करने के बाद इफ्तारी की जो दुआ है कि अल्लाह मैंने रोज़ा रखा था और तेरे रिज़्क पर मैंने रोज़ा इफ्तार कर दिया, मुख्तसर सी दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी लकसुमतु वअला रिज़्किका अफ्तरतु, कि अल्लाह मैंने रोज़ा रखा था तेरे लिए और तेरे रिज़्क पर ये मैंने रोज़ा इफ्तार कर लिया तेरे रिज़्क के साथ। इफ्तारी के अंदर एक और बात, एक आम इबादत भी है, एक है इफ्तारी करना और एक है किसी को इफ्तारी करवाना। इफ्तारी करवाना ये एक बहुत अहम इबादत है जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन फत्तरा फीहि साइमन, जो इंसान रमज़ानुल मुबारक में किसी रोज़ेदार का रोज़ा इफ्तार करवाता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस रोज़ा इफ्तार करवाने पर इफ्तारी करवाने वाले को तीन इनाम अता फरमाते हैं। फरमाया अब सबसे पहला काम, कान लहू इत्कु रकबतिही मिनन नार, रोज़ा इफ्तार करने वाला किसी को रोज़ा इफ्तार कराएगा अल्लाह तबारक व ताला उसे जहन्नम से नजात अता फरमाएंगे। फरमाया दूसरा काम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ादार ने जो किसी का रोज़ा इफ्तार करवाया तो रोज़ादार ने सारा दिन रोज़ा रख के जो अजर व सवाब कमाया था अल्लाह तबारक व ताला उतना ही अजर व सवाब इस रोज़ा इफ्तार करवाने वाले को भी अता फरमाएंगे और रोज़ादार के रोज़े के अंदर कोई कमी नहीं होगी। सारा दिन भूखा प्यासा रहकर जितना अजर रोज़ादार को मिला जिसने रोज़ा इफ्तार करवाया है उस रोज़ेदार को जितना अजर मिला था इफ्तारी करवाने वाले को भी इतना अजर मिल गया। फरमाया तीसरी चीज़, वकान लहू मग़फिरतुल लिज़ुनूबिही, रोज़ा इफ्तार करवाने की वजह से अल्लाह तबारक व ताला इफ्तारी करवाने वाले के गुनाह को मुआफ़ फरमा देते हैं। तो एक रोज़ा इफ्तार करवाया किसी को, तीन अजर मिल गए, एक गुनाहों की मग़फिरत हो गई, एक जहन्नम से छुटकारा मिल गया और एक रोज़ादार ने जितना सवाब कमाया था उतना सवाब जो है वो यहाँ से हासिल कर लिया। सहाबा इकराम अर्ज़ करने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम गरीब लोग हैं, हमारे पास तो इतना कुछ होता नहीं कि हम किसी की इफ्तारी करवा लें, इतना बड़ा अजर व सवाब का काम है लेकिन हमारे पास तो हर शख्स के पास इतनी इस्तेआत नहीं है कि इस सवाब को हासिल कर सके, फिर हम क्या करें। तो आका अलैहि सल्लत व सलाम ने फरमाया इफ्तारी करवाने के लिए ये कोई ज़रूरी नहीं है कि तुम पेट भर कर उसको खाना खिलाओ, मज़े मज़े के खाने लाकर उसको दो। फरमाया जिसने एक खजूर के दाने के साथ किसी का रोज़ा इफ्तार करवा दिया अल्लाह उसे भी अजर अता फरमाएंगे, दूध के एक घूंट के साथ किसी को रोज़ा इफ्तार करवा दिया अल्लाह उसे भी ये सवाब अता फरमाएंगे, पानी के एक घूंट के साथ किसी को रोज़ा इफ्तार करवा दिया अल्लाह उसे भी ये अजर व सवाब अता फरमाएंगे। हाँ, अगर कोई किसी रोज़ादार को रोज़ा इफ्तार करवाता है और उसका पेट भर लेता है तो कल क़यामत के दिन मेरे हौज़े कौसर से उसको वो पानी मिलेगा जिसके पीने के बाद कभी उसे प्यास नहीं लगेगी। रोज़ा इफ्तार करवाने के अंदर एक और बात है, कुछ लोगों के जहन के अंदर ये बात आती है कि हम इफ्तारी के लिए सिर्फ खजूरें पेश कर दें, चूँकि इफ्तारी आमतौर पर खजूर के साथ की जाती है, मेरी खजूर के साथ रोज़ा इफ्तार करेगा तो मुझे ये सवाब मिलेगा। असल बात यह है कि अगर रोज़ा इफ्तार करवाते हुए जितना सामान इफ्तारी के अंदर रखा है, खजूरें भी हैं, फल भी हैं, खाना भी है, चावल भी हैं, मुख्तलिफ चीज़ें वहाँ पर मौजूद हैं, तो अगरचे वो इब्तिदा तो खजूर के साथ करेगा लेकिन जितनी चीज़ें वहाँ पर मौजूद हैं, एक ने खजूरें पेश कर दी, एक ने फ्रूट पेश कर दिया, एक ने जो है वो जूस पेश कर दिया, एक ने चावल पेश कर दिए, जितने लोग जितना सामान वहाँ पर इफ्तारी के अंदर लाएंगे तो उन सारे के सारे लोगों को इफ्तारी करवाने का पूरा सवाब मिल जाएगा। तो ये है एक अहम इबादत रोज़े की, कि रोज़े के अंदर जैसे रोज़ा रखना है
और रोज़ा इफ्तार करना है तो वक्तन फवक्तन दूसरे रोज़ादारों का, मुसलमानों का रोज़ा इफ्तार करवाते रहना चाहिए। थोड़ा सा अमल है, मुख्तसर सा अमल है, लेकिन उसके ऊपर अजर व सवाब अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से बहुत बड़ा है, बहुत ज़्यादा सवाब है। इसलिए इस बात की भी कोशिश करनी चाहिए और उसका एहतमाम भी हमें करना चाहिए। उसके बाद है रोज़ा, चूँकि अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से एक बड़ी आम इबादत है और रोज़े के बहुत से रूहानी और जिस्मानी फ़ायदे भी हैं। रोज़ा इंसान के अंदर सब्र पैदा करता है, रोज़ा इंसान के अंदर हमदर्दी का जज्बा पैदा करता है, रोज़ा इंसान की रूहानी ग़ज़ा भी है, रोज़ा इंसान के जिस्म को तख़वियत बख्शता है, रोज़ा इंसान के नफ्से अम्मारा को दबा देता है। रोज़ा रखने से इंसान को फ़रिश्तों के साथ एक क़ुर्बत नसीब हो जाती है और रोज़ा रखने से इंसान मोहब्बत इलाही का इजहार करता है कि एक ज़ात की मोहब्बत के अंदर मैंने खाना भी छोड़ दिया, पीना भी छोड़ दिया और उसके हुक्म का पाबंद बनकर उसके इश्को मोहब्बत के अंदर मैं खाना और पीना छोड़कर उसी की इताअत और फरमाबरदारी के अंदर लगा हुआ हूँ। और उसके साथ ही बहुत से रोज़े के भी फ़वाइद हैं, इसी पर आज इक्तिफा किया जाता है। ये था नाज़रीन आज का हमारा मौजू, रोज़ा, फ़ज़ाइल रोज़ा, फ़वाइद रोज़ा। दीगर मौजूआत के लिए देखते रहिए IM TV और अपने मेज़बान अतीकुर रहमान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़ व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन इस सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ ही बने बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारे चैनल की तरफ से आने वाली तमाम लेटेस्ट अपडेट्स आप तक बर वक्त पहुँच सकें। बहुत शुक्रिया।